हाय, माय नेम इज तुलसी कुमारी साह। आज मेरा फर्स्ट टाइपिंग टेस्ट है और मैं देखना चाहती हूँ कि मैं टाइपिंग कितना इम्प्रूव करती हूँ। चलो स्टार्ट करो। चले हैं हम नए दौर की ओर, कंप्यूटर सीखो बढ़ाए अपनी शोर, तीन पीढ़ियों। तस्मिया खान है और मेरा आज टाइपिंग का फर्स्ट टाइपिंग टेस्ट है। मैं देखना चाहती हूँ कि मेरा ग्रोथ स्पीड और एक्विजिशन स्पीड कितना है। अच्छा चलो स्टार्ट करो। का है ये सफर, डिजिटल भारत का सपना असर। NYCLD सीखो बढ़ो जीतो, IT दुनिया में अपना नाम ली। मेरा नाम नंदिनी कुमारी है। आज मेरा फर्स्ट टाइपिंग टेस्ट है, तो मैं देखती हूँ कि मेरा कितना इम्प्रूव हुआ है टाइपिंग में। चलो स्टार्ट करो। सीखो 28 साल से रोशनी फैलाए, एक नया भारत हम सब बनाए। माय नेम इज मनीषा गुप्ता। आज मेरा टाइपिंग टेस्ट है, तो मैं अपना बेस्ट करना चाहती हूँ। अच्छा चलो वेरी गुड, स्टार्ट करो। कोडिंग कैल्किंग सॉफ्टवेयर या वेब, हर स्किल यहाँ मिलेगा सब। हर युवा का ये है विश्वास, NYCLD है सबके पास। डिजिटल हाय, माय नेम इज शिखा गुप्ता। आज मेरा फर्स्ट टाइपिंग टेस्ट है। मैं देखना चाहती हूँ कितना टाइपिंग इम्प्रूव हुआ है। चलो स्टार्ट करो। इंडिया का सपना सजाए, नेशनल यूथ का जुनून जगाए। NYCLD सीखो बढ़ो जीतो। मेरा नाम सलोनी प्रसाद है। आज मेरा टाइपिंग टेस्ट है। मैं अपनी बेस्ट देने की कोशिश करूँगा। चलो स्टार्ट करो। हाय, मेरा नाम राधा कुमारी है और आज मेरा फर्स्ट टाइपिंग टेस्ट है। तो हम देखना चाहते हैं कि मेरा ग्रोथ स्पीड कितना है। चलो स्टार्ट करो।